हेलो फ्रेंड्स, टेक विद स्माइल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अगर आप अपना मोबाइल में यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं अपना वीडियो बनाने के लिए, दोस्तों जैसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो आपका जो आवाज़ है वो आपका रिकॉर्डिंग में नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको इसका क्या सलूशन है, इसका ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है या इसका क्या सलूशन है, इसको कैसे ठीक करना है, सब कुछ स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों बने वीडियो में देखिए और सीखिए। अगर आपको जानकारी पसंद आएगी तो इस वीडियो को लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले आप ये जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है आप इसको बंद कर देना है, यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद से दोस्तों आपको क्या करना है कि आप यहाँ पे सेटिंग का बटन मिल जाएगा आपके मोबाइल पर, आपको इस पर टाइप कर देना है। इस पर दोस्तों जैसे टाइप करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे जो सेटिंग होते हैं वो सारे सेटिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे सर्च का जो बटन मिलेगा आपको यहाँ पे दोस्तों देखेंगे, तो सर्च के बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आप यहाँ पे टाइप कर दीजिएगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग। यहाँ पे इसे टाइप करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा और यहाँ पे दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्डर का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर टाइप कर देना है। जैसे आप इस पर टाइप करते हैं तो इसका जो सेटिंग्स है आपको यहाँ पे इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पे जो सेटिंग है, आपको अपना माइक का अगर प्रॉब्लम आ रहा है तो सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा कैसे ठीक करना है। सबसे पहले बात करते हैं रेजोल्यूशन में। आप अपना जो वीडियो का क्वालिटी है 1920 पे 800 इस पे कर दीजिएगा ताकि आपका हाई क्वालिटी का आपका वीडियो बनेगा। और वीडियो क्वालिटी में आप जो यहाँ पे जो बिट रेट है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, 50 MB, 60 MB, 32 Mbps आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो हम 32 Mbps पे किए हुए हैं। अब यहाँ पे इसके बाद से दोस्तों आपका जो माइक का जो प्रॉब्लम आ रहा है, साउंड सोर्स पे आप दोस्तों देखेंगे सिस्टम साउंड और माइक्रोफोन, तो नन पे अगर क्लिक रहेगा, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं नन पे है, तो आपको इस पर टाइप कर देना है। जैसे टाइप करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे इस तरीके से ऑप्शन मिल जाएगा कि आपका कौन सा साउंड चाहिए, माइक्रोफोन का, सिस्टम का या बोथ का, कौन सा साउंड चाहिए, तो वो आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपके पास माइक्रोफोन है, आप माइक्रोफोन लगा रहे हैं, उससे रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो माइक्रोफोन पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपके पास माइक्रोफोन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सिस्टम का लेना चाहते हैं तो सिस्टम पे आप क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करते हैं तो आपका मोबाइल में जो भी अगर मोबाइल में बोलेंगे तो उसका सिस्टम से रिकॉर्डिंग होगा। अगर आप दोनों को चाहते हैं, बोथ पे क्लिक करते हैं, तो आपका अगर माइक्रोफोन है तब भी आपका रिकॉर्डिंग होगा। अगर आपके पास जो सिस्टम जो यानी जो फ़ोन में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं उससे हो रहा है तो वो भी होगा। तो आप अगर माइक्रोफोन पे कर देते हैं दोस्तों, यहाँ पे जैसे माइक्रोफोन पे करेंगे तो अब इसके बाद से दोस्तों आपका जो जैसे बाहर का जो साउंड है रिकॉर्ड करेंगे तो वो भी आपका रिकॉर्ड होगा। चलिए मैं आपको रिकॉर्ड करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे होम पे करते हैं। अब यहाँ पे हम यहाँ पे जो है अपना स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर देते हैं और यहाँ पे ओके कर देते हैं। अब दोस्तों, हेलो दोस्तों, टेक विद स्माइल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ माइक आप कैसे ठीक कर सकते हैं। माइक में अगर साउंड नहीं आ रहा तो कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना रिकॉर्डिंग कर लिया, हम यहाँ से ओके कर देते हैं, इसको हम क्लोज करते हैं। अभी हम रिकॉर्डिंग ओपन करके आपको सुनाते हैं कि हमारा माइक यानी काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे इसको क्लोज कर देते हैं। अब हेलो दोस्तों, टेक विद स्माइल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ माइक आप कैसे ठीक कर सकते हैं। माइक में अगर साउंड नहीं आ रहा तो कैसे। तो दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने आपको कंप्लीट तरीका बताया और आपको प्रूफ करके दिखाया कि जो आपका माइक है जो अगर नहीं काम कर रहा है, आपका आवाज़ नहीं आ रहा है, उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर प्रेस करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।